الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد فأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے اور تنہا معبود برحق بھی ہے۔ درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بھیجے جانے والے انبیاء کے سلسلے کی آخری کڑی ہیں، نبوت اور رسالت کے سلسلے کا آخری نمونہ اور ہماری اور آپ کی ہدایت کے لیے قیامت تک آنے والے سبھی انسانوں کے رہنمائی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے مثال نمونہ ہے اسلامی شریعت کا، اسلامی تعلیمات کا پورا پیکر ہے اور ہم اور آپ کی دنیا اور آخرت کے سبھی مسائل میں ہماری اور آپ کی رہنمائی کرنے والے ہیں۔ حاضرین گرامی، دین اسلام ایک انسان کو ایک اچھا اور مثالی انسان بننے کی ترغیب دیتا ہے۔ ایک مسلمان جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ بنتا ہے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا متبع بنتا ہے تو وہ انسان پھر اپنے آپ میں بہت اچھا انسان ہوتا ہے، خود اپنے آپ میں بڑا خوش، بڑا مطمئن، بڑی پرسکون زندگی جینے والا انسان ہوتا ہے اور اپنے آپ کے ساتھ سارے لوگوں کے لیے وہ ایک انتہائی مفید انسان بنتا ہے۔
एक ऐसा इंसान के बाप की हैसियत से औलाद उससे खुश होती है, मुतासिर होती है, शौहर की हैसियत से या बीवी की हैसियत से एक दूसरे से वो राजी रहते हैं, या औलाद की हैसियत से माँ बाप उससे राजी होते हैं, उसका पड़ोसी उससे राजी होता है और उससे मिलने मिलाने वाले लोग खुश होते हैं, उससे मुआमला करने वाले लोगों को इत्मीनान होता है कि इसकी तरफ से मुझे कोई धोखा नहीं होगा, और इस इंसान की सुबह शाम में जिसका भी जिससे भी उसका रिश्ता और ताल्लुक जुड़ता है उसे इसका इत्मीनान रहता है कि इस आदमी से मेरा फायदा ही होगा, इसकी वजह से या इसकी तरफ से मुझे नुकसान नहीं होगा। अगर ये आदमी फायदा भी नहीं पहुंचा सका तो कम से कम मुझे इत्मीनान रहेगा कि ये आदमी मेरा नुकसान नहीं करेगा, मुझे नुकसान पहुंचाने वाली कोई बात इसकी तरफ से नहीं होगी। ये इस्लाम है, ये दीन है, ये अल्लाह ताला की बंदगी है, ये नबी अलैहिस्सलाम की इत्तिबा है, इस्लामी तालीमात पे अमल पैरा होने का समरा और नतीजा है, और यही वो दीन है जिसे हम इस्लाम सलामती का दीन कहते हैं, जिसे हम इंसानियत के लिए रहमत वाला दीन कहते हैं, और ऐसा ही मुसलमान बनने के लिए सुबह शाम मुझको और आपको मेहनत करनी चाहिए। आप और मैं ये बात बखूबी जानते हैं कि जिस कदर आसानी से मैंने आपके सामने गिना दिया कि क्या क्या सिफात इंसान के अंदर पैदा होती हैं अगर वो इस्लाम की पाबंदी करे, उस कदर ज्यादा आसान नहीं है इसका अमली नमूना बनकर दिखलाना। एक इंसान के लिए मामला कोई आसान काम नहीं है कि वो इंसान सुबह में ठान ले तो दोपहर से पूरा का पूरा नमूना बन जाए। इसके लिए इंसान को एक मेहनत करनी पड़ती है, कोशिश करनी पड़ती है, मशक्कतें बर्दाश्त करनी पड़ती हैं, कई मरतबा कुर्बानी देनी पड़ती है, कई मरतबा आदमी को मुसलसल लगे रहना पड़ता है, तब जाकर आदमी हर मैदान में बेहतरी की तरफ बढ़ता जाता है। जिस तरह कोई भी ताजिर पहले दिन कामयाब ताजिर नहीं बनता, कोई भी तालिब इल्म पहले ही दिन से एक अच्छा तालिब इल्म या उस्ताद या आलिम नहीं बन जाता, जिस तरह कोई भी इंसान पहले ही दिन से एक मिसाली इंसान नहीं बन जाता, आप ये बात याद रखें, ये ईमान का सफर, इस्लाम का सफर, दीन का सफर, ये हमारे साथ साथ चलता है, और ये सफर हम और आपको तमाम तरह की कुर्बानियां देकर मेहनत देकर तय करते रहना चाहिए। यही असल में हमारी और आपकी जिंदगी का मकसद है, और इसी को कुरान मजीद के अंदर इबादत कहा गया। इबादत वो भी है जो बंदा अल्लाह के लिए इबादत के नाम पर खालिस इबादत करता है, इबादत महज़ा कहते हैं जो सिर्फ इबादत है, जो बंदे और रब के दरमियान का मामला। लेकिन इस्लामी शरीयत में जिसे इबादत कहा गया है वो इस इबादत के साथ साथ जिंदगी के सभी मामलात में ऐसा नमूना बनने की कोशिश करना, ये इबादत है असल में। और यही बात अल्लाह ने बयान फरमाई, वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून, कि मैंने इंसान और जिन को पैदा ही इसलिए किया कि वो मेरी इबादत करें, करते रहें, करते हुए इस दुनिया से रुखसत हो जाएं, मेरी इबादत करें इसीलिए मैंने उनको पैदा किया है। और ये इब्तिदा भी इसी से होगी, सफर इसी पे जारी रहेगा, और इसी पर चलते चलते आदमी की मौत आ जाएगी या फिर इंसान की अपनी मंजिल गोया दूसरे अल्फाज में उसे मिल जाएगी। हाजी ने गिरामी, ये हमारी और आपकी जिंदगी का एक ऐसा सबक है जो हम और आपको हर सुबह शाम अपने आप को याद दिलाते रहना चाहिए कि हम इतने अच्छे बने, इतने सच्चे बने, ऐसे बंदे बने, ऐसे नबी के उम्मती बने कि हमारी शख्सियत खुद अपने हक में बेहतर से बेहतर होती जाए, और हमारे जरिए इस इंसानियत का, इस सोसाइटी का, इस समाज का हमेशा भला ही भला हो, किसी इंसान का नुकसान ना हो, हत्ता कि वो जो हमारा बुरा चाहे, जो दुश्मन हो, जो हमारा और आपका नुकसान करना चाहे, इस्लाम ये कहता है कि हम और आप उसकी दुश्मनी से अपने आप को बचाने की कोशिश करें, उसके शर से अपने आप को महफूज करने की कोशिश करें। लेकिन इस्लाम कमाल ये बताता है, आप चाहें तो बराबरी का मामला भी कर सकते हैं, जैसे को तैसा, जितना वो सताए आप उसके बराबर बदला ले सकते हैं, लेकिन अगर आप यहां भी उसके साथ भी हुस्न सुलूक करने वाले बने तो आप कामिल मुसलमान, आप पूरे मुसलमान हैं और ऊंचे दर्जे के मुसलमान हैं। जो आपका बुरा चाहे उसके साथ भी आपको भला करने की कोशिश करनी चाहिए। हाजिर गिरामी, ये एक जिहाद है, ये एक मुजाहदा है, ये जिंदगी भर की एक मेहनत है, एक कोशिश है,
जिस पर हम और आपको अपनी सुबह शाम बितानी चाहिए, जो हम और आपको हर पल याद दिलानी चाहिए अपने आप को कि मैं कौन हूं, मुझे कैसा होना चाहिए। हम वो नहीं जो किसी के दो चार जुमलों के लिए, तारीफ के लिए सामने अच्छे बन जाए और पीछे अपने आप में हम नफरत अपने दिलों में पालें। हम वो नहीं कि दुनिया वाले हमारे जाहिर को देखकर तो खुश हों लेकिन हमारे साथ हमारी सोहबत में आए तो उनको घुटन महसूस हो। हम वो नहीं कि दूर से देखकर लोग मुतासिर हो जाएं लेकिन फिर करीब आए तो लोग पनाह मांगे कि ऐसा आदमी कभी हमारी दोस्ती में ना आए। हम वो नहीं जो आदमी देखने में तो दीनदार लगे लेकिन हकीकत में उसके अंदर बहुत सारा खोट हो, खलल हो। हम इतने सच्चे, इतने खरे, इतने साफ इंसान हो कि हमारी और आपकी शख्सियत से एक नूर ही नूर हो, दुनिया की जुल्मतों का खातिमा हो, जहां कहीं बुराई का जज्बा हो खैर का जज्बा जो हमारे अंदर से निकले हमारे समाज को मुतासिर करे, ऐसा मिसाली इंसान मुझको और आपको बनना चाहिए। सवाल यह है, इतना बड़ा काम, इतना बड़ा मिशन, ये इतनी बड़ी जिम्मेदारी जो एक हम अपने साथ लेकर चल रहे हैं, इबादत का वो मुकाम जो हम और आप पाना चाहते हैं, ये कैसे मिलेगा? भाइयों, एक लफ्ज में अगर कहना चाहें, दीन की पाबंदी कर लो, दीन आपके जाहिर को भी संवार देगा, आपके बातिन को भी संवार देगा, आपकी खलवत को भी आबाद कर देगा, आपकी जलवत को भी रोशन कर देगा, आपको हर जगह से अल्लाह ताला निखार देगा, संवार देगा। लेकिन ये सफर शुरू कहां से होगा, कहां से इसकी शुरुआत होनी चाहिए? आज वही एक बुनियादी पैगाम मुझे आप हजरात और ख्वातीन के सामने देना है। भाइयों, हम और आप एक हकीकत याद रखें, एक अच्छे इंसान की बुनियाद एक अच्छा दिल हुआ करता है। जिस इंसान का दिल अच्छा ना हो वो इंसान कभी अच्छा नहीं हो सकता। वो अपने आप को संवार सकता है, अपनी गुफ्तगू में तकल्लुफ ला सकता है, वो जबान बड़ी मीठी और प्यारी बजाहिर बोल सकता है, वो आदमी रख रखाव में, अपने उठने बैठने, आदत और अतवार में, रहन सहन में, अपनी इमारत में, अपनी सवारी में, सब में अच्छा हो सकता है। दिल अच्छा ना हो तो फिर आदमी अच्छा नहीं हो सकता है। दिल अगर पाक ना हो तो आदमी पाक नहीं हो सकता है। दिल अगर आदमी का सही ना हो, आदमी सही नहीं हो सकता है। अच्छाई का यह सफर हमारे और आपके दिल की तरफ तवज्जो देने से होना चाहिए। भाइयों, कुरान और सुन्नत के अंदर अगर हम और आप देखें, इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिनों की जहां सिफात गिनाई वहां बार बार अल्लाह ताला ने मोमिनों को यह बताया कि इनका दिल बड़ा अच्छा होता है, बड़ा पाक होता है, अल्लाह से लगाव रखने वाला होता है। और इसके मुकाबले में मुनाफिकों का जहां भी अल्लाह ने जिक्र किया, अल्लाह ताला ने यही बताया कि इनके दिल बीमार हुआ करते हैं। ये वो लोग हैं जिनके दिल बीमार हैं, अल्लाह ताला ने मुनाफिकों को दिल के मरीज करार दिया और उसके मुकाबले में मोमिनों को अल्लाह ताला ने एक अच्छे और मिसाली दिल वाला बंदा करार दिया है। कुरान मजीद की जो आयत करीमा खुतबे मसनूना के बाद मैंने आप हजरात के सामने पढ़ी, उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने यही बात बयान फरमाई, कहा अल्लाह ताला ने कि यौम ला यनफउ मालुन वला बनून, कियामत का दिन वो दिन होगा, ला यनफउ मालुन वला बनून, उस दिन ना तो माल काम आएगा ना औलाद काम आएगी, इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम, मगर हां वो इंसान जो अल्लाह ताला के पास एक सही सालिम दिल लेकर आए, शिर्क से पाक दिल, निफाक से पाक दिल, गुनाहों की मोहब्बत से पाक दिल, दुनिया वालों के लिए नुकसान और शर को अपने दिल में पालने वाला, इन तमाम किस्म की बुराइयों से सलामती वाला जो दिल लेकर आएगा, साफ और शफाफ दिल लेकर आएगा, वो कामयाब होगा रोज़े क़ियामत। भाइयों, हमारे और आपके दिलों पर हमारी और आपकी नजर ज्यादा होनी चाहिए। मैं आपको बताऊं, आपको एक बात याद रखिए, हमारा अपना मिजाज यह है कि हम और आप अपने आप को बेहतर इसलिए समझते हैं कि हम अपने सामने वाले के जाहिर को देखते हैं। अगर हम सामने वाले के जाहिर को देखते हैं तो हमारी नजरें वैसे ही भी धोखा खाने वाली हमें बताती हैं, उससे अच्छा तुम्हारा जाहिर है, उससे अच्छा तुम्हारा अपना जाहिर है, उसके आदत और अतवार से बजाहिर तुम अच्छे नजर आते हो। जबकि देखने की चीज सामने वाले के जाहिर से ज्यादा हमारे अपने जाहिर को हमारे अपने बातिन से जोड़कर देखना है। हम अपने दिल को देखें, हम जितने जाहिर में अच्छे दिखते हैं या दिखना चाहते हैं या दुनिया वालों को हम दिखा रहे हैं, क्या हम अपने दिल से उस कदर ज्यादा वाकई मानों में अच्छे हैं? हमारा अल्लाह से रिश्ता कैसा है? हम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैसा कल्बी लगाव और ताल्लुक रखते हैं?
दीन इस्लाम का हमारे दिल के अंदर मुकाम क्या है, हमने क्या जगह दी है अपने दिल के अंदर दीन को, और दीन की एक एक छोटी तालीम को, हर बड़ी तालीम को हमने अपने दिल में कहां बिठा रखा है। हम जो जाहिर में बहुत अच्छे नजर आते हैं, साफ और शफाफ कपड़ा पहनते हैं, सफेद कपड़ा पहनते हैं, अच्छा लिबास पहनते हैं, गुफ्तगु मुहज्जब करते हैं, क्या हमारा दिल भी वाकई मानों में उसी कदर ज्यादा पाक है, साफ है, अच्छा है, उसी कदर ज्यादा ईमान से मामूर है, भरा हुआ है, तक्वा हमारे दिल के अंदर है? ये असल में देखने की चीज है। सुभान अल्लाह, कुरान मजीद की मुकर्रर आयतें आप देख लें, अल्लाह तबारक व तआला ने कियामत के दिन जन्नत में दाखिल होने वालों की सिफात ही ये बताई कि इनके दिल बड़े अच्छे होते हैं, इनके दिल बड़े अच्छे होते हैं। अल्लाह ताला ने दिलों पर फैसले की बात कुरान मजीद में मुकर्रर कही। खुतबा मसनूना के साथ सूरह काफ की आयत आपके सामने पढ़ी जाती हैं, उसकी एक आयत तकरीबन हर जुमा में आप सुनते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने यह बात बार बार बयान फरमाई कि ये कुरान, ये जन्नत की जो नेमतें हैं, मन खशिय अर्रहमान बिल गैब वजाअ बिकल्ब मुनीब, अल्लाह ताला की तरफ रुजू करने वाला, दिल लेकर आने वाला, वो जन्नती होगा रोजे कियामत। भाइयों, मालूम यह हुआ कि हमारे और आपके दिल, ये हमारे और आपके इस जिहाद की बुनियाद है, इस इमारत की बुनियाद है। ये जो हम बहुत बड़ा जिंदगी का सफर तय करने जा रहे हैं, उसमें असल हमारा सरमाया हमारा और आपका यही दिल है। यही बात तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही मुस्लिम की इस रिवायत में बयान फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया का इन्नल्लाहा ला यंज़ुरु इला सुवरिकुम वला इला अमवालिकुम, एक दूसरी रिवायत में वला इला अज्सामिकुम, अल्लाह ताला तुम्हारे शक्लो सूरत को नहीं देखता, तुम्हारे मालो दौलत को नहीं देखता। दूसरी रिवायत में अल्फाज आए कि अल्लाह ताला तुम्हारे जिस्मों को नहीं देखता, वलाकिन यंज़ुरु इला कुलूबिकुम व अमालिकुम, अल्लाह ताला तो तुम्हारे दिलों को देखता है, तुम्हारे अमल को अल्लाह ताला देखता है। भाइयों, आज जो बात बुनियादी तौर पर मैं आपको बताना चाहता हूं वो ये कि ये बात जिंदगी भर के लिए याद रखो कि हमारे दिल एक प्याला है, इस प्याले में हम जो भरेंगे वक्त जरूरत वही छलक कर बाहर निकलेगा। ईमान से अगर हम भरेंगे इस दिल को, वो ईमान हमारी गुफ्तगू में छलक कर आएगा, हमारी हरकत और सकरात में छलक कर आएगा, वो हमारे मामूलात में छलक कर आएगा, हमारी सुबह शाम की हर चीज में ईमान की वो झलक नजर आएगी। ईमान से अगर हम अपने दिलों को भरेंगे, ये ईमान हमारी और आपकी जिंदगी के अंदर छलक कर आएगा। हम और आप अगर कुफर को, निफाक को, या गुनाहों को, या दूसरी चीजों को अपने दिलों के अंदर भरेंगे, वही चीज हमारी और आपकी जिंदगी में छलक कर आएगी। ये हमारे दिल एक प्याला है, जैसे हम इसे भरेंगे वो छलक कर हमारी जिंदगी में वही रंग दिखलाएगा जैसे हम अपने दिलों को भरना चाहते हैं। सुभान अल्लाह, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी हकीकत को मुकर्रर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को मुखातब करते हुए कहा था, अत्तक्वा हाहुना, अत्तक्वा हाहुना, अत्तक्वा हाहुना, तीन तीन मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सीने की तरफ, वो युशीरु बियदिहि इला सदरिहि सलाता, तीन तीन मरतबा अल्लाह के नबी ने अपने सीने की तरफ इशारा करके कहा, तकवा तो यहां है, तकवा तो यहां है, असल तकवा तो यहां है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, क्यों? याद रखना भाइयों, तकवा सिर्फ दिल में नहीं होता है, तकवा दिल में भी होता है, इंसान की गुफ्तगू में भी होता है, इंसान के अमाल में होता है, इंसान के किरदार में होता है, इंसान के मामूलात में होता है, इंसान के मुआमलात में होता है, इंसान की सुबह शाम में होता है, और इंसान की जिंदगी के हर पल में, हर चीज में तकवा होता है। लेकिन असल उस तकवे का दारो मदार यहां होता है, इस सीने में होता है। दिल जैसा हम और आप आबाद रखेंगे तकवे से, वही तकवा हमारे और आपके हरकत और अमाल के अंदर छलक कर नजर आएगा। अपने प्याले को हम कैसे भरते हैं, ये हम और आपको सोचना चाहिए। भाइयों, ये बात याद रखो, इंसानी दिमाग बहुत कुछ सोचता है, इंसान के दिलो दिमाग में बहुत सारे ख्याल आते हैं, नेकी का ख्याल भी आता है, बुराई का ख्याल भी आता है, अच्छाई का ख्याल भी आता है, बुराई का जज्बा भी पैदा होता है, खुद को नफा पहुंचाने का ख्याल भी आता है, दुनिया वालों को नफा पहुंचाने का ख्याल भी आता है, और कभी कभार बुरे ख्यालात भी इंसान के अंदर आते हैं, फलां का नुकसान कर दो। आपको पता है, इन सब ख्यालात के आने के बावजूद फैसला बिलाखिर दिल करता है।
फैसला बिलाखिर दिल करता है, आदमी अपने दिल में जो ठान लेता वही अपनी जिंदगी के लिए राह अमल के तौर पर मुंतखब करता है। और ये बात याद रखना, लोग कहते हैं मुझे इत्मीनान है कि मैंने अपने दिल की सुनी है, लेकिन ये इत्मीनान की बात नहीं। वजह यह है कि दिल जैसी चीज आप भरे होंगे वैसा ही नतीजा उसको पसंद आएगा। आप अपने दिल को जिस किस्म के एहसासात, जज्बात, तालीमात और चीजों से भरेंगे उसी किस्म के उसके फैसले होंगे। आप अगर अपने दिल में नफरत पालने वाले इंसान हैं, आपको इंतकाम लेकर तसल्ली महसूस होगी। और वहीं आप इस्लामी तालीमात की नजर में आप वो दरगुजर का जज्बा अपने अंदर पैदा करते हैं, किसी से बदला लेकर आपको इत्मीनान नहीं होगा। किसी इंसान को माफ करके आपके दिल को जो सुकून मिलेगा वो किसी से बदला लेकर नहीं होगा। आप ये बात याद रखें, अपने दिल के अंदर दुनिया की मोहब्बत हमने बिठा ली, अगर दुनिया की मोहब्बत अपने दिल के अंदर बसा ली तो फिर दुनिया कमाकर हमारा दिल बड़ा मुतमईन होगा, दुनिया गंवाएगा बड़ा बेचैन हो जाएगा। और वहीं ये भी होगा कि अल्लाह की राह में खर्च करने के बजाय गिन गिन कर रखना, जोड़ जोड़ कर रखना, शुमार करके रखना, बचा बचा के रखना, इस पर आदमी का दिल खुशी महसूस करेगा। इसलिए कि हमने दुनिया की मोहब्बत उसमें भरी थी, ये मोहब्बत अपना असर ऐसे ही दिखलाएगी। और अल्लाह की राह में खर्च करते हुए, खुद अपने नफ्स पर खर्च करते हुए बखीली का एहसास इंसान के अंदर पैदा होगा। लेकिन वहीं दुनिया से बेरगबती, जोहद, बेनियाजी इंसान के अंदर होगी। माल अपनी जरूरत से ज्यादा उसके पास होगा या जरूरत से बढ़कर जरूरतमंद सामने आ रहा है, उसे न देने में आदमी को बेचैनी महसूस होगी। वो अल्लाह की राह में जरूरतमंदों को देकर, पड़ोसियों को देकर, अपने रिश्तेदारों को देकर खुशी महसूस करेगा। मोहब्बत दिल में जैसी हम बसाएंगे वैसा ही वो दिल फैसले करेगा। याद रखना, ख्याल दिलो दिमाग में हर किस्म के आते हैं, लेकिन फैसले दिल वही करता है जैसा दिल हमने अपने दिल को बनाने की कोशिश की। इसीलिए इस प्याले को हमेशा अच्छी चीजों से भरकर रखने की कोशिश करो, हमेशा इसे आबाद रखने की कोशिश करो। यही बात तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई, कहा अला व इन फिल जसद मुदगा, लोगो सुनो, जिसके अंदर गोश्त का एक ऐसा टुकड़ा है, इदा सलाहत सलाहल जसदु कुल्लो, जब वो ठीक रहता है तो सारा जिस्म ठीक रहता है, वइदा फसदत फसदल जसदु कुल्लो, और जब वो बिगड़ता है तो वो बिगाड़ सारे जिस्म के अंदर खुद ब खुद दर आता है, सारा जिस्म खुद ब खुद बिगड़ जाता है। अला वही अल कल्ब, लोगो सुनो, गोश्त का वो टुकड़ा दरअसल इंसान का दिल है। मेरे भाइयों, हम और आपको इस हैसियत से अपने नफ्स का मुहासबा करते रहना चाहिए कि हम और आप अपने दिल में क्या भर रहे हैं। आप ये बात याद रखो, ईमान से अगर हम और आप अपने दिल को मामूर रखेंगे, भरते रहेंगे, ईमान की बातों से आबाद रखेंगे, अल्लाह की मोहब्बत से आबाद रखेंगे, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से आबाद रखेंगे, इस्लाम से आबाद रखेंगे, हमको ईमान की हर चीज में मजा आएगा। ईमान सिर्फ बोझ या फर्ज नहीं नजर आएगा, हमें उसमें मजा मिलेगा, लज्जत मिलेगी। और अल्लाह तबारक व तआला की हर नाफरमानी पर हमारे और आपके दिल में कुड़न महसूस होगी, हमें तकलीफ होगी कि हमसे ये गुनाह हो गया है। वो जो बात अल्लाह ताला ने कही, وحبب إليكم الإيمان ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان, यह हमारी जिंदगी में नजर आएगा। अल्लाह ने कहा, अल्लाह ने तुम्हारे नजदीक ईमान को महबूब करार दिया है, وزينه في قلوبكم, तुम्हारे दिलों में ईमान को अल्लाह ने मुजयन, खूबसूरत बना के रखा हुआ है, وكره إليكم الكفر, और अल्लाह ताला ने कुफर को, फसूख बेदीनी की बात को, नाफरमानी की बात को नापसंदीदा बनाया है। वो दिल हमारा बनेगा कब? जब ईमान से हम अपने दिल को आबाद करेंगे। भाइयों याद रखना, ये हमारे और आपके दिल का मामला भी बड़ी रियायत, बड़ी निगरानी, बड़ी तवज्जो चाहता है। हमने एक मरतबा ईमान से आबाद कर लिया तो जरूरी नहीं कि हम ईमान ही से आबाद रहे, वो अक्सर बदल जाता है, वो अक्सर तब्दील हो जाता है। सुबह में आदमी ईमान से भरा दिल अपने साथ रखता है, शाम होते होते ईमान कमजोर पड़ते पड़ते इतना कमजोर हो जाता है कि फिर दुनिया उस पर मुसल्लत हो जाती है, ख्वाहिशात उस पर मुसल्लत हो जाती हैं, कमजोरी उसके ऊपर गालिब आ जाती है। और कभी उल्टा भी होता है, सुबह करता है तो ईमान बड़ा कमजोर होता है, लेकिन आदमी तवज्जो देकर इसलाह करता जाता है, शाम होते होते भरपूर ईमान वाला बन जाता है। यह प्याला ऐसा ही प्याला है कि हम और आप जिस कदर तवज्जो देंगे,
जितना भरेंगे उतना भरेगा, जिस चीज से भरेंगे उतना भरेगा, और जिस कदर उसे भर के रखना चाहेंगे उसी कदर भर कर रहेगा। इसकी फिक्र हम और आपको करते रहना चाहिए। आपको पता है बड़ा मशहूर वाकिया, हजरत हंजला रदी अल्लाह तआला अन्हु अपने घर से निकले, नाफका हंजला, नाफका हंजला, हंजला मुनाफिक हो गया, हंजला मुनाफिक हो गया। खुद अपने बारे में हजरत अबू बकर सिद्दीक से सामना हुआ, पूछा क्या बात है? कहा अबू बकर मामला ये है, मैं ये देखता हूं कि जब अल्लाह के नबी की मजलिस में होता हूं तो मेरा दिल बिल्कुल आखिरत की तरफ लगा रहता है, सब कुछ ठीक ठीक नजर आता है, लेकिन जैसे ही हम घर में आते हैं बीवी बच्चों के साथ मेल जोल होता है, अपनी तिजारत अपने कारोबार अपनी जो है जायदाद में आते हैं, हम अपने नफ्स को बदला हुआ पाते हैं, अपने दिल की कैफियत को बदला हुआ पाते हैं। वो जो नबी की मजलिस वाला दिल था, घर में आने के बाद वो दिल वैसा दिल नहीं रह जाता, मुझे लगता है कि मैं मुनाफिक हो गया हूं। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि ऐ हंजला, ये कैफियत तो खुद मेरी भी होती है, ये कैफियत तो खुद मेरी भी होती है। गए दोनों के दोनों अल्लाह के नबी के पास। हजरत हंजला ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कहा, अल्लाह के नबी, हंजला मुनाफिक हो गया है। नबी अलैहिस्सलाम ने सारा माजरा पूछा। सारी बात सुनकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ऐ हंजला, ये बात याद रखना, जैसे मेरी मजलिस में थे वैसे ही अगर तुम हमेशा रहो, इतने मुत्तकी हो जाओगे फरिश्ते तुम्हारी सोहबत में रहा करेंगे। लेकिन ये बात है अपनी जगह के, वलाकिन साअतन व साअ, हंजला कभी ईमान वैसा भी होता है जैसे मेरी मजलिस में होता है, कभी ईमान वैसे भी होता है जैसे तुमने अपने घर के अंदर महसूस किया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाकर उनको यह सबक दिया कि यहां शुक्रगुजार भी बनो और वहां जाकर अपने नफ्स का मुहासबा भी करो। यही असल में ईमान की राह में मुजाहदा, यही ईमान की राह में जिहाद है, यही असल में जिंदगी जीना है, यही असल में कमाना है, यही असल में अपने आप को आबाद करना और आबाद रखना है कि आदमी अपने दिल की दुनिया को किस कदर ज्यादा आबाद रखता है। यह निफाक नहीं था, यह ईमान था जो उनको बता रहा था कि मेरा ईमान कहीं ऊंच नीच का शिकार हो रहा। यही असल में हमारी और आपकी जिंदगी में होना चाहिए। हम सुबह शाम अपना मुहासबा करते रहें। भाइयों, यह बात जाबिते के तौर पर याद रखो, अपने दिल में ईमान भरोगे, ईमान वाली जिंदगी नसीब होगी। अपनी जिंदगी में दिलों के अंदर इबादत और इबादत का जज्बा आबाद रखोगे, ये इबादत जिंदगी के अंदर सुकून और इत्मीनान की दौलत लाएगी। अपनी जिंदगी के अंदर अपने दिल को इल्म से भरोगे, ये इल्म आपके दिलो दिमाग को संवारने का सबब बनेगा, हिकमत और दानाई का सबक आपको पढ़ाएगा। और अगर अपने दिल में दुनिया वालों के लिए मोहब्बत रखोगे, ये मोहब्बत अपने फूल खिलाएगी, हर जगह उसकी खुशबू भी महसूस होगी, पूरा मुआशरा बड़ा खुशनुमा मुआशरा बनता जाएगा। और इसके मुकाबले में कुफर, जहालत, गुनाह, नाफरमानी, ये सारी चीजें अपने दिल में दाखिल करोगे, दिल वीरान होगा, दिल के अंदर इज़्तिराब और बेचैनी की कैफियत होगी, टेंशन, दबाव, दिमागी परेशानी, ये सारी चीजें होंगी और जिंदगी के अंदर सुकून और इत्मीनान खत्म हो जाएगा। नेमतें होंगी लेकिन नेमतों की लज्जत नहीं होगी, दुनिया के असबाब मौजूद होंगे लेकिन उसमें आपको सुकून नहीं मिलेगा। ये सारी चीजें होंगी इसी दिल की तब्दीली से, इसी गफलत की वजह से जो हम और आप अपने दिल के अंदर भरते हों। और ये भी याद रखना, नफरतों को दिल में पालने वाले बनोगे, नफरतों को दिल में पालने वाले बनोगे, ये नफरतें तुम्हारी जिंदगी का सुकून और इत्मीनान बर्बाद कर देंगी, तुम्हारी जिंदगी से चैन और सुकून छीन लेगी। आपकी नफरत सामने वाला नफरत के काबिल है बजा है, नफरत का आपको हक हासिल है ये भी बजा है, लेकिन उससे ज्यादा जरूरी यह है कि यह नफरत अगर मेरी और आपके दिल में रहकर मेरे और आपके दिल का सुकून बर्बाद कर सकती है, यह बड़ा घाटे का सौदा है। सामने वाला नफरत के काबिल है, वो हमारा बुरा चाहने वाला भी है, सब कुछ है। और इस्लामी शरीयत कहती है जितना उसने तुम्हारा नुकसान किया, तुम्हारा बुरा चाह रहा है, बराबरी का मामला तुम करने का इख्तियार रखते हो, छूट इस्लाम ने दी है। लेकिन इस्लाम ने यह बताया है, यह बड़ा घाटे का सौदा है कि नफरत को अपने दिल में पालो, जिसके नतीजे में सामने वाले का कुछ बिगड़े ना बिगड़े, तुम्हारा अपना दिल जहर से जहर आलूद हो जाएगा, तुम्हारी अपनी सोच जहर आलूद हो जाएगी गुस्से में, दबाव में, और इस नफरत के जहर का असर अपनी तबीयत, अपने मिजाज पर महसूस करोगे, अपने मुआमलात में महसूस करोगे। नफरत एक से होगी, मिजाज बिगड़कर 10 लोगों के साथ तुम्हारा तर्ज अमल बिगड़ता जाएगा। इन सब चीजों से अपने दिल को पाक रखो। भाइयों, आप जानते हैं बड़ा मशहूर वाकिया,
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए, मुसनद अहमद की रिवायत में अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि एक साहब, एक हजरत अनस रदियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी मजलिस में बैठे हुए, एक सहाबी आए, आने से पहले अल्लाह के नबी ने कहा अभी एक जन्नती आएगा, अभी तुम्हारे पास एक जन्नती आएगा। साहबा ने देखा एक अंसारी नौजवान आए, नमाज पढ़ी, अल्लाह के नबी को सलाम किया, चले गए। दूसरे दिन भी मजलिस में बैठे हुए, अल्लाह के नबी ने फिर कहा एक जन्नती तुम्हारे पास आएगा। वही नौजवान साहबी आए, नमाज पढ़े और अल्लाह के नबी से सलाम करके रुखसत हो गए। तीसरे दिन भी फिर वही मामला हुआ। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने आमिर इब्ने आस जो मजलिस में मौजूद थे, तीनों दिन वो ये देखना चाहते हैं कि आखिर इस बंदे के पास ऐसी क्या बात है, ऐसी क्या बात है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बारे में कहते हैं जन्नती आएगा। तीन दिन तक और तीनों दिन यही नौजवान निकल कर आता है। नबी अलैहि सलातु वस्सलाम के ये सहाबी हजरत अब्दुल्लाह इब्ने आमिर इब्ने आस उस आदमी के साथ जाते हैं। मुख्तसरन किस्से के इख्तिताम पे पता ये चलता है कि उस बंदे की खासियत ये थी कि रोजाना शाम जब वो सोता था अपने दिल से तमाम के लिए नाराजगी का जज्बा मिटा कर सोता था, अपना दिल पाक करके सोता था। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अमर ने कहा कि अल्लाह के बंदे यही तेरी वो नेकी है जिसकी वजह से शायद अल्लाह के नबी ने यह खुशखबरी दी है, और जो तेरे अंदर है और हम वो नहीं कर पा रहे हैं इसी वजह से इस खुशखबरी के हम गोया मुस्तहिक नहीं हो पाए। हाजरीन गिरामी, मैं जो पैगाम आपको देना चाहता हूं वो बस एक जुमले में ये है कि ये दिल अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे और आपको दिए हैं, ये बदलते रहते हैं। वमा सुम्मियल कल्ब इल्ला लितकल्लुबिह, दिल इसीलिए कल्ब को कल्ब कहते हैं कि यह तकल्लब, वो पलटता रहता है, बदलता रहता है। हमारी और आपकी जिम्मेदारी बनती है कि अपने दिलों को संभालें और संभाले रखें, इसको खैर से भरें और भरते रहें, शर से पाक रखें, हमेशा पाक रखें, हमेशा अच्छी बातों अच्छी चीजों से अपने दिल को आबाद रखेंगे। होगा वही जो हमने इब्तिदा में बात कही कि फिर इंसान खुद ब खुद अपने हक में सबसे अच्छा इंसान बनेगा, पूरे समाज के लिए बड़ा अच्छा इंसान बनेगा। और यही पैगाम मुझे आज के इस खुतबे जुमा में आप हजरात और ख्वातीन के सामने देना था। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात ख्वातीन तमाम सामईन को अपने दिलों की खबर रखने की तौफीक अता फरमाए, अपने दिलों को संवारने संभालने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला एक अच्छे दिल वाला एक अच्छा मुसलमान हम और आपको बनाए, जो अल्लाह का अच्छा बंदा भी हो, नबी का सच्चा उम्मती भी हो, दीन इस्लाम का अमली नमूना भी हो, एक ऐसा इंसान हो जो खुद भी मुतमईन हो, दुनिया के हक में भी मुफीद बनकर जिंदगी गुजारता हो। अल्लाह ताला मुझे आप सभी हजरात को तमाम साबिईन को कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।